गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। ईवीएस में आज हम एनिमल्स के बारे में कुछ इंटरेस्टिंग चीज़ें पढ़ेंगे, जैसे साउंड ऑफ एनिमल्स, यानी कि जो एनिमल्स होते हैं पर्टिकुलर एनिमल की क्या साउंड होती है, किस तरीके की साउंड होती है। जैसे डॉग कैसी आवाज़ निकालता है, उसकी आवाज़ को हम क्या बोलते हैं, बार्क। कैट म्यूज, पिग ग्रंट्स, एलिफेंट ट्रम्पेट एक म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट होता है जिसकी आवाज़ बहुत तेज़ होती है। तो जो एलिफेंट होता है जब वो दहाड़ता है ना, चिंघाड़ता है, तो उसकी आवाज़ भी बहुत तेज़ होती है, तो इसलिए उसकी आवाज़ को, उसकी साउंड को क्या बोलते हैं, ट्रम्पेट। इसी तरीके से हॉर्स की आवाज़ को क्या बोलते हैं, नीड्स। डंकी, ब्रेज, काउ, मूज, शिप, ब्लिट्स, हैन, क्लक्स, लायन, रोर, गॉट, ब्लीड्स, मंकी, चैटर, फ्रॉग, क्रॉक्स। तो ये जो है एनिमल्स की साउंड्स हैं। अब देखते हैं एनिमल फूड ऑफ एनिमल। जो पर्टिकुलर एनिमल्स हैं वो किस तरीके का फूड खाते हैं, किस टाइप का फूड खाते हैं। जैसे काऊ ग्रीन ग्रास खाती है ना, ग्रास खाती है काऊ। गॉट भी ग्रीन ग्रास खाना पसंद करती है। टाइगर फ्लैश ऑफ अनदर एनिमल्स, यानी टाइगर जो होता है वो मांस खाता है दूसरे एनिमल्स का जो उससे छोटे होते हैं या वीक होते हैं। इसी तरीके से हैन क्या खाना पसंद करता है, ग्रेन्स। फ्रॉग इंसेक्ट्स, लिजर्ड इंसेक्ट्स। बियर प्लांट्स एंड फ्लैश, जो बियर होता है वो प्लांट भी खाता है, प्लांट्स के जो पार्ट्स होते हैं उनको भी खाता है, और वो फ्लैश भी खाता है, मांस भी खाता है। रैबिट को फ्रूट्स खाना बहुत पसंद है। एलिफेंट लीव्स ऑफ प्लांट्स, तो जो एलिफेंट है वो लीव्स खाता है प्लांट्स की। स्नेक एग्स ऑफ फ्रॉग, रैट एंड स्मॉल एनिमल्स, जो स्नेक है वो एग खाता है फ्रॉग के, रैट के, और छोटे एनिमल्स को भी वो खाता है। जैसे वो रैट भी खा लेता है, इस तरीके की चीज़ें वो खाता है। इन्हें आपको साफ साफ अपनी कॉपी में लिखना है और लर्न भी करना है। ओके, गुड लक।